आपका स्वागत है। आप शिरगुल महाराज के दर्शन के लिए दूर दूर देश से पधारे हैं। महाराज, हम शिरगुल देवता को शत शत नमन करते हैं और आपको भी प्रणाम करते हैं। हमें पता चला है कि ये स्थान शिरगुल महाराज की उदय स्थली है, इसलिए हम दूर दूर से आए हजारों यात्री आपसे प्रार्थना करते हैं कि हमें शिरगुल महाराज की संक्षिप्त गाथा सुनाकर कृतार्थ करें, तभी हमारी यात्रा सफल होगी महाराज। तो भक्तों, आप ये चावल और ये पुष्प ग्रहण कीजिए। मैं शिरगुल महाराज की गाथा सुनाता हूँ, आप दत्तित होकर के सुनने की बात। देश से आए भक्तों शिरगुल महिमा गाता हूँ। जन्मे शिरगुल इसी गांव में कथा तुम्हें सुनाता हूँ। दूर देश से आए भक्तों शिरगुल महिमा गाता हूँ। जन्मे शिरगुल इसी गांव में कथा तुम्हें सुनाता हूँ। यहाँ कभी भुकड़ू राजा के न्याय का डंका बजता था। दमयंती रानी के संग सिंहासन उसका सजता था। संतान रहित राजा रानी ने विद्वानों की ली सलाह। देबू पंडित काश्मीर के राजन देंगे भेद बता। भुखड़ू रूणा ठाकुर संग कश्मीर गए लश्कर मोहल्ले। कठिन राह में पैदल चलते पैरों में पड़ गए थे छाले। बोलो शिरगुल महाराज की। त्रिकालदर्शी देवू को राजा ने व्यथा सुनाई। देवू ने ज्योतिष द्वारा राजा को सच्ची राह दिखाई। राजन अब होगी संतान पराई जात से ब्याह रचाओ। योद्धा होगा राजकुंवर खुशी खुशी तुम घर को जाओ। लो मेवे फल घर जाकर दोनों रानी को खिलाओ। मनोकामना पूरी होगी शिव शंकर के गुण गाओ। राजा अपने साथी संग शाया लौट के आए थे। बजी बधाई राजन के आंगन में जश्न मनाए थे। बोलो शिरगुल महाराज की। गांव मनोड़ के लोज ब्राह्मण की बहना से ब्याह रचा। दुधमा नामक अति सुंदरी से राजा का महल सजा। दुधमा दमयंती रानी को फल में वे खिलाए थे। दोनों रानी गर्भवती अब खुशियों के दिन आए थे। दुधमा के गर्भ से भैया प्रथम पुत्र ने जन्म लिया। बजी बधाई शुभ बेला बालक को शिरगुल नाम दिया। दमयंती सराह गई थी उसको बात बताई। अपना माई का छोड़ के रानी लौट खुशी घर आई। बोलो शिरगुल महाराज की। तांबू में जब रात हुई तब यहीं पड़ाव डाला था। पीड़ा हुई प्रसूता को भगवान का खेल निराला था।
बादल गरजे बिजली चमकी, पीड़ित रानी थी लाचार। जन्मे बिजट यहीं बही थी, टेढ़ी मेढ़ी जल की धार, टेढ़ी मेढ़ी जल की धार। बिजट देव जन्मे वहाँ का, बांगा पानी नाम पड़ा। अस्त्र शस्त्र ले रानी ने प्रातः छाया को पूछ किया। दुधमा ने चंदेश्वर और एक कन्या को जन्म दिया। राजा की इस मनोकामना को ईश्वर ने पूर्ण किया। बोलिए शिरगुल महादेव की। कालांतर में दोनों रानी स्वर्ग को सिधारी थी। बिलख पड़े नन्हे बालक, विधना की गति न्यारी थी। राजा ने शिरगुल चंदेश्वर सौंपे मामा मामी हाथ। खेल निराला किस्मत का, ननिहाल ही था उनका साथ, ननिहाल ही था उनका साथ। हथिया डाला सब राजपाट, पंडिताइन भी थी चालबाज। नित दुख देती वो शिरगुल को, करने लगी प्रजा पे राज। 18 हलधर खेत में फागु, गांव में हल चला रहे थे। साथ साथ शिरगुल चंदेश्वर यही पशु चरा रहे थे। बोलो शिरगुल महाराज की। पंडिताइन इन सब हलधरों को मीठा भोजन लाई थी। सत्तू के पेड़े भी शिरगुल को अपने संग लाई थी। थके हुए दोनों युवराज भूख ने खूब सताए थे। मामी ने सत्तू के पेड़े उनके हाथ थमाए थे। शिरगुल बोले सहज भाव से, पानी दो संग लाती आप। वो बोली कर पैदा पानी, मार दे धरती पर तू लार। प्रभु कृपा से धरती से उमड़ी जल की निर्मल धार। भूमंडल में गूंज रही थी शिरगुल की जय जय जयकार, जय जय जयकार, जय जय जयकार। शिरगुल महाराज की। बिजली कड़की लोहे के ओले यहाँ बरसाए थे। बिच्छू सांपों ने उस उल्टा के प्राण नोच के खाए थे। राज संभाला शिरगुल ने, चुड़िया दानव का किया संहार। खड़क किया भेड़खर में पहना, फिर दुष्टों पर किया प्रहार। मुक्त कराया बंधायण ने शिरगुल कारावास से। गुग्गा धूम छुड़ा कर लाया शिरगुल अपने प्रताप से। तीनों देव की होए पूजा, महिमा बड़ी निराली है। हरिपुर धार बसी माता का, सारा जहां सवाली है। शिरगुल की महिमा अपार, कैसे करें बखान। शिव के ये अवतार हैं,
जप लो